अगर आप लोग परेशान हैं कि आप लोगों को खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं, देखिए ये किसी भी इंसान के वश में नहीं है कि उसको खर्राटे आते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि जब आप लोगों का पेट खराब होता है तब आप लोगों को खर्राटे की प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए आपको बहुत ही छोटा सा उपाय करना है। देसी गाय का घी लेना है और उसको रात को सोते टाइम हल्का सा गुनगुना करना है। उस घी में भिगोते हैं तो अपनी नोज पर टच करके देख लीजिएगा कि वो गर्म ना हो, ज्यादा गर्म ना हो, ठीक है। और सोते टाइम उन्हें नाक में एक एक बूंद उसकी डाल दीजिएगा। तो उससे 10 और ऐसा आपको डेली नाइट में करना है। अगर ऐसा आप डेली करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है खर्राटों की वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी।